السلام عليكم ورحمة الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جیسے کہ عمومی طور پہ تمام اکثر موبائل اپلیکیشن کے اندر آپ کے یوزر کریڈینشیلز ہوتے ہیں, لاگ ان کرنا ہوتا ہے, تو اسی طرح سے اس اپلیکیشن کو جب آپ لانچ کریں گے تو سب سے پہلے اسٹیپ کے اوپر اس میں لاگ ان ہوگا, اور یہ لاگ ان جس طرح اسامہ صاحب نے بتایا ہے کہ یہ ایل آر ایم ایس جو ہماری اپلیکیشن ہے سی ایل آر ایم ایس, اسی کے اندر ہی یہ لاگ ان ڈیفائن ہوں گے, کریڈینشیلز ڈیفائن ہوں گے, اور اسی یوزر لاگ ان آئی ڈی اور پاسورڈ سے یوزر اس کو لاگ ان کر سکتا ہوگا. تو عثمان ذرا لاگ ان کیجیے بیٹا. آپ لوگوں کو یہ موبائل کی اسکرین نظر آ رہی ہے ویسے بائی دی وے؟ جی آ رہی تھی سر, آ رہی تھی. اوکے اوکے. اچھا, اس میں لاگ ان بھی دو طرح سے بیسیکلی یہ اپلیکیشن آپ کو آفر کرے گی. ایک لاگ ان جب آپ انٹرنیٹ سے کنیکٹڈ ہوں گے تو انہی کریڈینشیلز کو جو آپ کے سی ایل آر ایم ایس میں کریڈینشیلز ہیں ان کو یوز کرتے ہوئے, یعنی پٹواری کے, پٹواری ایڈی ایم ایم یوزر کے اور گداور کے جو سی ایل آر ایم ایس میں کریڈینشیلز ہیں ان کو یوز کرتے ہوئے لاگ ان اس وقت بھی ہو سکتا ہوگا جب وہ کنیکٹڈ ہوں گے انٹرنیٹ سے, اور ایون جب وہ ایک دفعہ کنیکٹڈ موڈ میں لاگ ان کر لیں گے تو اس کے بعد اگر وہ انٹرنیٹ سے کنیکٹڈ نہیں بھی ہیں تو سیم کریڈینشیلز کو یوز کرتے ہوئے یوزر دوبارہ لاگ ان بھی کر سکتے ہوں گے. اور جس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جس وقت انہوں نے فیلڈ میں اندراج کرنا ہے تو اس وقت ان کو انٹرنیٹ کی کنیکٹیوٹی کی ضرورت نہیں ہوگی اپلیکیشن کے اندر. تو لاگ ان کرنے کے بعد جو سب سے پہلی اسکرین آپ کے سامنے آئے گی اس میں بیسیکلی وہ تمام ولیجز, وہ تمام آوازیات لسٹ ہوئے ہوئے ہوں گے جو کہ اس یوزر کو جو ٹیریٹری اسائنڈ ہے. فرض کریں اگر ایک پٹواری کو ایک پٹوار سرکل اسائنڈ ہے تو اس پٹوار سرکل کے جتنے موزے ہوں گے وہ یہاں پر لسٹڈ ہوں گے, اور ہر موزے کے ساتھ اگر آپ دیکھیں تو آپ کو موزے کے نام کے نیچے اسٹیٹس بھی نظر آ رہا ہوگا کہ اس موزے کے اوپر جو موجودہ سیزن ہے اس کی پٹواری پہ, اس کی گرداوری پہ کوئی کام شروع ہو چکا ہوا ہے, ہو رہا ہے, ان پروگرس ہے, تصدیق ہو رہی ہے یا مکمل ہو چکا ہوا ہے. تو ابھی اس میں آپ دیکھیں تو آپ کو جو موازیات نظر آ رہے ہیں ان کے ساتھ آپ کو جو ٹیکسٹ نظر آ رہا ہے, ٹائٹل اسٹیٹس نظر آ رہا ہے, وہ نظر آ رہا ہے کہ ابھی اس پہ کسی قسم کا گداوری پر کام شروع نہیں ہوا. تو جو سب سے پہلا ایکشن یوزر اس میں کرے گا وہ اپنے آپ کو ایک کام اسائن کرے گا, جس ولیج کی یا جس موزے کی اس نے گداوری کرنی ہے اس کے اوپر آپ دیکھیں آپ کو ایک لنک نظر آ رہا ہے گداوری پر کام شروع کریں. یوزر جب اس پہ کلک کرے گا, عثمان کلک کیجیے, تو جیسے ہی کلک کیا تو آپ دیکھیں کہ اس میں وہ والا گداوری پر کام شروع کرنے والا لنک اب ڈسیبل ہو گیا اور مزید کچھ لنکس انیبل ہو گئے ہیں. یہ میں بھی آپ کو ون بائی ون سب کا فنکشن بتاؤں گا, اور ساتھ میں اگر آپ دیکھیں تو آپ کو اوپر ٹاسک کا اسٹیٹس بھی چینج ہو گیا کہ گداوری پر کام شروع, گداوری اندراج گداوری پر کام جاری ہے. تو جس طرح سامنا صاحب نے بھی آپ کو بریف کیا ہے کہ یہ ہمارا جو سسٹم ہے یہ لنکڈ ہے سی ایل آر ایم ایس کے ساتھ, اور رجسٹر حقداران زمین کا ڈیٹا یہ سسٹم, یہ اپلیکیشن جو ہے یہ ایل آر ایم ایس سے لے کر آئے گی. تو کسی بھی موضوع کے اوپر گداوری پر کام شروع کرنے سے پہلے جو سب سے پہلا سٹیپ ہوگا وہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ وہ کام شروع کریں گے, ٹاسک اس کو اسائن ہو جائے گا یوزر کو, اور نیکسٹ سٹیپ یہ ہوگا کہ اب انہوں نے ڈیٹا کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہوگا سی ایل آر ایم ایس سے اپنے موبائل ڈیوائس کے اوپر. یہ کام کرنے کے لیے انٹرنیٹ سے کنیکٹڈ ہونا ضروری ہوگا. تو آپ اس میں عثمان اس کو ٹیپ کیجیے, جب یہ اس ولیج پہ ٹیپ کریں گے تو آپ دیکھیں ڈیٹا ڈاؤن لوڈ کا ایک بٹن نظر آ رہا ہے, اس بٹن پہ کلک کیجیے. یہ سسٹم جو آپ کو انڈیکیٹر جس نے دکھائے ہیں یہ رجسٹر حقداران زمین کی تمام انٹیٹیز ہیں کہ اس میں سے مالکان کا ڈیٹا بھی, اس میں کاشتکاران کا ڈیٹا بھی, اور فصلوں کا ڈیٹا بھی, یہ تمام ڈیٹا اس نے آپ کے اس دیوار, یہ ڈیٹا آپ کے ڈیوائس کے اوپر کاپی ہو چکا ہے. آپ چاہے تو یوزر اس کو انٹرنیٹ سے ڈسکنیکٹ کر کے بھی اس ڈیٹا کے اوپر فردر کام کر سکتا ہوگا. جی بند کر دیجیے. ڈیٹا ڈاؤن لوڈ ہونے کے بعد جب یوزر اندراج گداوری پر کلک کرے گا, جی کلک کریں, تو آپ دیکھیں کہ یہاں پر یہ جو اسکرین اپیئر ہوئی ہے اس میں سب سے اوپر ٹائٹل پر آپ کو اسی موزے کا نام نظر آ رہا ہے جس پہ آپ نے گداوری پر کام شروع کیا ہے, اور نیچے آپ دیکھیں تو آپ کو ایک کاؤنٹ نظر آ رہا ہے کہ اس میں ٹوٹل خسرے ہیں کتنے. ابھی ہم نے آپ کے لیے ٹیسٹ ڈیٹا پریپیئر کیا ہوا ہے جس میں خسرے تھوڑے سے کم ہیں, لیکن ایکچولی اس موزے میں جتنے خسرے ہوں گے وہ تمام خسروں کا یہاں پر کاؤنٹ نظر آ رہا ہوگا. اس کے بعد آپ نیچے دیکھیں تو نیویگیشن بٹن ہے, یعنی کہ پیچھے آگے پہلا اور آخری ریکارڈ, تو یوزر ان نیویگیشن پہ ٹیپ کر کے خسروں میں آگے اور پیچھے موو کر سکتا ہوگا. آپ ایک دو خسرے آگے پیچھے موو کر کے دکھائیں, آپ دیکھیں کہ یوزر جب خسروں پہ موو کر رہا ہے تو وہ نیچے جو فیلڈز ہیں جس میں کہ خسرہ نمبر, خسرے کا رقبہ اور رجسٹر حقداران زمین میں اس کی قسم زمین کیا ہے, اور یہ انفارمیشن کے ساتھ ساتھ چینج ہو رہی ہے. اب آپ ذرا اسکرول کیجیے فردر نیچے, اس اسکرین میں ہی رہتے ہوئے تمام اندراج ہوگا, اور اگر آپ دیکھیں کہ اس اسکرین کو ہم نے فردر نیچے پینلز میں ڈسٹریبیوٹ کر دیا ہے. سب سے پہلا اوپر والا جو پینل تھا اس میں آپ کو خسرے کی وہ معلومات جو کہ رجسٹر حقداران زمین سے وہ کاپی کر کے لایا وہ نظر آ رہی ہیں. اس کے بعد جو اس سے نیچے والا پینل ہے, آئیے قسم زمین پہ, یہاں پر آپ کے پاس یہ ڈراپ ڈاؤن جو اویلیبل ہیں یہاں سے آپ سلیکشن کر سکتے ہوں گے کہ اس خسرے کی قسم زمین کیا ہے, اس کے ذرائع آبپاشی کیا ہیں. تو میں مثال کے طور پہ پہلی بار آپ سلیکٹ کیجیے قسم صاف زمین میں, جیسے کہ فرض کریں یہاں سے آپ ریتیلی لے لیتے ہیں, ریتیلی لے لیتے ہیں, قسم زمین آپ یہاں سے آباد لے لیجیے. اب آپ جب آباد یا غیر آباد یا غیر ممکن سلیکٹ کریں گے تو اس سے نیچے والا جو ڈراپ ڈاؤن ہے اس کے مطابق ہی اس میں ڈیٹا پاپولیٹ ہوگا. آپ دیکھیں چونکہ انہوں نے اوپر سے آباد سلیکٹ کی ہے تو آپ دیکھیے یہاں پر نیچے اس کو ڈراپ کیجیے تو آپ کو یہاں پر باغ جنگلات اور فصل نظر آ رہے ہیں. اگر یہ اوپر سے غیر آباد کرتے ہیں, ذرا آئیے اوپر دوبارہ, اوپر سے اگر یہ قسم زمین غیر آباد کرتے ہیں تو نیچے والی ذیلی قسم زمین میں آپ دیکھیں نیچے والی ویلیوز بھی اس میں چینج ہو گئی ہیں کہ بنجر ہے, عام ہے, بنجر قدیم ہے, جدید ہے. ٹھیک ہے, تو آپ ادھر سے آبادی لے لیں اور آباد لینے کے بعد آپ اس میں کوئی فصل لے لیں, کچھ لے لیں. اس کے بعد اگلی جو ڈراپ ڈاؤن ہے یہاں پر آپ اس کو اریگیشن سورس یا ذریعہ آبپاشی بتا رہے ہوں گے, یہاں پر بھی لسٹ میں سے آپ سلیکٹ کر سکتے ہوں گے, کوئی لے لیں, نہری لے لیں, اور اس پہ آپ جب سیو کریں گے تو یہ انفارمیشن جو آپ نے یہاں پر سلیکٹ کیا ہے یہ انفارمیشن اب آپ کی جو اس ڈیوائس کے اوپر جو ڈیٹا بیس بنی ہوئی ہے اس میں لوکل ڈیوائس پہ سیو ہو گئی ہے. اس سے نیچے والا جو پینل ہے, نیچے آئیے, اس پینل میں آپ کو اس خسرے کے مالکان کی انفارمیشن نظر آ رہی ہے. اگر تو یہ سالم کھاتا ہے تو صرف ایک مالک کا نام نظر آ رہا ہوگا, اور اگر یہ مشترکہ کھاتا ہے تو مالک کے پہلے مالک کے نام کے ساتھ وغیرہ لکھا آ رہا ہوگا. اگر یوزر کو مزید اس کی تفصیلات دیکھنی ہے کہ کون کون سے مالکان ہیں, ان کا کتنا حصہ ہے, کتنا رقبہ ہے, تو آپ اس لنک کے اوپر کلک کریں,
तो आप देखेंगे कि उस खसरे जिस केवट में वो खसरा बिलोंग करता है उस केवट के तमाम मालिकान यहाँ पर नजर आ रहे हैं और उनकी बुनियादी इंफॉर्मेशन भी नजर आ रही है कि इस मालिक का नाम क्या है, इसकी वदियत क्या है, इसका शनाख्ती कार्ड और मोबाइल नंबर अगर दर्ज हुआ है वो भी नजर आ रहा होगा। ये वो इन्फॉर्मेशन है जो कि सिस्टम रजिस्टर हजरान जमीन से उठा के लेके आया उसका हिस्सा और रकबा, ठीक है। तो इसमें अगर किसी मालिक का शनाख्ती कार्ड पहले से दर्ज नहीं है LRMES के अंदर तो अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि उसमें आपके पास शनाख्ती कार्ड को दर्ज करने की ऑप्शन भी अवेलेबल होगी। इससे अगला जो टैब है वो है पैनल है, इसमें यहाँ पर आपके पास इंफॉर्मेशन नजर आ रही है काश्तकारान की। अब आप देखें यहाँ पर खाना काश्त की इसकी रजिस्टर हकदान जमीन में इस वक्त जो कतूनी की किस्म है वो भी आपको नजर आ रही है और इसमें साथ में आपके पास ऑप्शंस मौजूद हैं कि आप बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह आप मालकान की तफसील देख सकते थे आप इसमें भी ये काश्तकारान की तफसील देख सकते हैं, बशर्ते कि इसमें इंदराज मौजूद हो। अभी पीछे से ये गालबन खुद काश्त कतूनी है, हिस्सेदार की कतूनी उसमें डेटा मौजूद है। आइए जी, इसमें हिस्सेदार की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप देखें मौजूद है, तो इसमें भी मौजूदा काश्तकारान की तफसील उसी तरह से देखी जा सकती होगी जिस तरह से मैंने ऊपर आपको मालकान की तफसील दिखाई है। बैक कीजिए और यहीं पर रहते हुए अगर काश्तकार की में तगैयर है जो कि उसामा साहब ने अभी तफसीलात आपके साथ शेयर की है कि फर्ज करें आप जिस कसरे पर यूजर मौजूद जिस पार्सल की यूजर इस वक्त इन्फॉर्मेशन फीड कर रहा है उसमें काश्तकार की इन्फॉर्मेशन रजिस्टर हजरान जमीन से आई है वो हिस्सेदार है लेकिन गालिबन जब गिरदावरी हो रही है तो उस वक्त ये डिटर्मिन हुआ है कि नहीं अब हिस्सेदार नहीं है ये खुद काश्त है। तो यहाँ पर यूजर इंदराज तगैयर पर क्लिक करेगा और इंदराज तगैयर पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके पास इसी तरह ड्रॉपडाउन में खतूनियों की इकसाम सारी की सारी अवेलेबल हो जाएंगी जो कि गिरदावरी में जिनकी जरूरत पड़ती है। तो यहाँ से यूजर जो उसने इस वक्त डिटर्मिन किया है कि इस वक्त इस पे जो खतूनी की नई किस्म क्या होनी चाहिए वो आप सिलेक्ट कर सकते होंगे, आप यहाँ से खुद कास्ट सिलेक्ट कर लें और इसको सेव करेंगे। तो आप जैसे ही सेव करेंगे अब आप देखें कि अब सिस्टम आपको ये इन्फॉर्मेशन दिखा रहा है कि रजिस्टर हकदारान जमीन से जो आपके पास आई है किस्म खतूनी वो हिस्सेदार की है लेकिन आप इसके ऊपर खुद काश का तगैयर डाल चुके हुए हैं। अब चूंकि खुद काश के तगैयर की में आप देखें जो काश्तकारान का इतलाक नहीं होता है तो अगर आप इसमें नया काश्तकार दर्ज करना चाहेंगे तो सिस्टम यहाँ पर आपको करने नहीं देगा, हम अभी एक और इसके बाद बनाएंगे खतूनी तो वहां पर आप देखेंगे कि आपको नया काश्तकार की इन्फॉर्मेशन ऐड करने की ऑप्शन भी अवेलेबल होगी। आप इसको दिखाएं क्लिक करें तो आप देखें अभी सिस्टम आपको ये मैसेज दे रहा है कि खुद काश के ऊपर काश्तकार की इंदराज का इतलाक नहीं होता। अभी मैं एक यही सारा तगैयर का प्रोसेस एक आगे वाले खसरे पर भी आपको करके दिखाऊंगा, अभी मैं इसे नेक्स्ट वाले सेक्शन में आपको लेके जाना चाह रहा हूँ क्योंकि जहां पर आप इंदराज कर सकते हैं फसलात फसलात के इंदराज में आप देखेंगे आप इंदराज फसल पर जब क्लिक करेंगे तो ऐसे ही एक छोटा सा पॉपअप आएगा जिसमें से आप फसल सिलेक्ट कर सकते होंगे ड्रॉपडाउन में से और आप रकबा डाल सकते होंगे कि कितने रकबे पर ये फसल हो रही है। अब अगर आप देखें तो उसने सिस्टम ने आपको वो फसल की जो एंट्री आपने भी किया है वो दिखा भी रहा है, आप इसको चाहें तो हजफ करके नई एंट्री अगर आपने तब्दील करना है तो आप तब्दील कर सकते होंगे। ठीक है, उसके बाद अगला स्टेप जो है वो उसमें आप आबाद की सूरत में अगर आपने किसम जमीन आबाद की और फसलात का आपने डाल दी है इन्फॉर्मेशन तो अगले सेक्शन में कुछ मुतफरिक इन्फॉर्मेशन है कि अगर जिस खसरे पे इस वक्त फिजिकली जिसका गिरदावरी हो रही है अगर वो उसके साथ कोई सहदा है तो वो सहदे का कोई नंबर या जो भी आइडेंटिफिकेशन नंबर है वो यहाँ पर डाल सकता होगा यूजर, कुछ डाल दें यहाँ पर फिलहाल एनीथिंग। और उसके बाद उसकी झाड़ पैदावार मन फी एकड़ की जो है वो भी तफसील यहाँ पर यूजर जो है वो दर्ज कर सकता होगा, ये सेव कर दीजिए। और अगर चाहे यूजर जरूरत महसूस करे तो एविडेंस के तौर पर उस फसले पे जो फसल हुई है उस फसल की तस्वीर उतार कर भी अटैच कर सकता होगा। जी आप कीजिए जरा तस्वीर उतारें। अच्छा सॉरी, ये अभी एक्चुअली ये अपने लैपटॉप से आपको दे रहे हैं हम प्रेजेंटेशन तो लेकिन जब आप मोबाइल पे इसको इंस्टॉल करेंगे तो आप ये नीचे तस्वीर लेफ्ट करेंगे बटन पे क्लिक करेंगे तो कैमरा ऑन हो जाएगा और उस कैमरे से आप फसल की तस्वीर यूजर तस्वीर ले सकता होगा। ठीक है, अब आप एक फसले की तकरीबन इंदराज मुकम्मल हो गया है, आप देखेंगे बमुश्किल अभी तो मैं आपको साथ साथ ब्रीफ भी कर रहा हूँ तो अगर आप इसको इन एक्चुअल देखें तो यह बमुश्किल एक खसरे के इंदराज के ऊपर 30 से 35-40 सेकंड का हमें टाइम लगेगा, इससे ज्यादा का इसमें वक्त नहीं लगेगा। और जिस तरह उसामा साहब ने बताया कि इसमें जब नेक्स्ट ईयर की गिरदावरी की जाएगी मसलन अगर रबी में जो आपने फसलात का इंदराज किया है और अब अगले साल दोबारा रबी की गिरदावरी करेंगे और तो पिछले रबी में जो फसलात का इंदराज किया गया था वो भी सिस्टम कॉपी कर लेगा ताकि दोबारा से वो एंट्री सिर्फ उसमें अगर तरमीम की जरूरत हो तो की जाए, अदरवाइज अगर तरमीम की जरूरत ना हो तो उस एंट्री को दोबारा करने की जरूरत पेश ना आए। तो ये वक्त गुजरने के साथ साथ इसमें एंट्री का प्रोसेस जो है वो मजीद फास्ट होता चला जाएगा और ये बहुत कम वक्त में पूरे मौजे की इंशाल्लाह ताला इसमें एंट्री मुमकिन होगी। अब आप ऊपर आइए और अगले खसरे पर मूव कीजिए जी और इसमें आप जो है तगैयर पे आ रहे हैं प्रयास इंदराज तगैयर करें। अभी कौन सा है इसमें मौजूदा इंदराज कौन सा है इससे दाए आप इसमें मजार ताबे मर्जी का इंदराज कर लें। अच्छा, यहाँ पर एक अहम चीज मैं आपको बताता चलूँ, ये बहुत अहम पॉइंट है कि मैंने पहले खसरे के ऊपर खुद काश का तगैयर दर्ज किया, अब जिस दूसरे खसरे के ऊपर जब मैं तगैयर दर्ज करने जा रहा हूँ तो ये खसरा भी बुनियादी तौर पर उसी खतूनी से बिलोंग करता है जिससे पहला खसरा बिलोंग करता था। तो सिस्टम ने मुझे पहले ही ऑफर किया है कि क्या इसके ऊपर भी आपका वही तगैयर एप्लीकेबल है जो आपने पिछले खसरे पे किया है, अगर यस तो आपने जो पहले तगैयर का इंदराज किया हुआ है आप सिर्फ वही इंदराज आपको यहाँ पर आप सेलेक्ट करके उसको सेव कर सकते होंगे, लेकिन अगर उसका इतलाक नहीं होता और ये एक नया तगैयर है तो आपके पास इसी स्क्रीन के ऊपर इसी पॉपअप के ऊपर नया इंदराज का ये ऑरेंज कलर का बटन है, यहाँ से इस बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो अब आपको ये दोबारा से उस तमाम खतूनियों की किस्म दिखाएगा कि अब आपने इस खसरे के ऊपर एक नया तगैयर बेसिकली बना रहे हैं। तो आप यहाँ पर बच्चे मजार ताबे मर्जी ले लें, लगान में कुछ भी टाइप कर दें फिलहाल जी।
अब ये चूंकि मजार ताबे मर्जी का तगैर है तो यहाँ पर आपको काशकार का इंदराज भी साथ में करना होगा। तो आप आइए इस पे, काशकार के इंदराज मौजूद नहीं है पे, अब आप यहाँ पर देखें आपको एक नया इंदराज की ऑप्शन अवेलेबल है, नया इंदराज कीजिए। इंदराज काशकार में आपको आप सबसे पहले शनाख्ती कार्ड डालेंगे। शनाख्ती कार्ड अगर ऑलरेडी सिस्टम में उस शनाख्ती कार्ड के नंबर का इंदराज मौजूद है तो सिस्टम उसके कवायद खुद ब खुद लोड करके ले आएगा, जैसे कि उसका नाम, उसके सरप्रस्त का नाम, उसका रिश्ता। लेकिन अगर वो शनाख्ती कार्ड की इंफॉर्मेशन पहले से वो बंदा कोई राइट होल्डर उस सेम नंबर जो आपने फीड किया मौजूद नहीं है तो आप यहाँ पर इसी स्क्रीन पर रहते हुए उसके कवायद आप खुद से डाल सकते होंगे। आप डालें बेटा कोई शनाख्ती कार्ड नंबर। अब ये देखें इन्होंने जो शनाख्ती कार्ड नंबर डाला है ये बंदा पहले से रिकॉर्ड में सिस्टम में मौजूद था, तो आप देखिए कि ये उसके बुनियादी कवायद खुद ब खुद लोड होकर आ गए। अब आपको ये भी इन्फॉर्मेशन फीड करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर आप सिर्फ उसके नोयत हुकूक बताएंगे और ताबे मर्जी किस मालिक के जरिए से आप यहाँ पर नोयत हुकूक सेलेक्ट कर लें, मजार ताबे मर्जी और मालकान के नाम यहाँ पर आपको लिस्ट हो गए कि किसने इसको मजार रखा है, उस मालिक की आप इन्फॉर्मेशन यहाँ से सिलेक्शन कर सकेंगे और फिर आप उसका हिस्सा डाल सकेंगे कि इस कतूनी में इस काशकार का जो मैं दर्ज कराऊँ हिस्सा कितना बनता है। आप एक बटे एक डाल दें, सेव कर दें। तो आप देखिए कि यह काशकार का जो आपने इंदराज किया है ये यहाँ पर लिस्ट में आपके पास नजर आ रहा है। जो इंदराज आपने खुद किया होगा उस इंदराज को आप तब्दील भी कर सकते होंगे और उस इंदराज को आप हजफ करके नया दोबारा इंदराज भी कर सकते होंगे। ये हजफ का बटन इसीलिए आपको नजर आ रहा है कि आप इसको हजफ भी कर सकते हैं। ठीक है, आप इसी स्क्रीन पर आ जाएं। तो बुनियादी तौर पर हमने इंदराज दो खसरों में किया है, एक में हमने खुद काश का इंदराज किया है और एक में हमने मजार ताबे मर्जी का इंदराज आपको करके दिखाया है। मैंने आपको फसलात का इंदराज भी करके दिखाया है और मैंने आपको मुतफरिकात की एंट्री भी करके दिखाई है। तो जो ये आपकी एंट्री स्क्रीन है इसमें बुनियादी तौर पर ये तीन तरह की इन्फॉर्मेशन आप सेव कर रहे होंगे। एक और सिनेरियो जो कि अहम है, जो कि अमूमी तौर पर इस तरह से होता है कि एक ही खसरे के ऊपर सम टाइम्स आधे खसरे के ऊपर तगैर कुछ और होता है और आधे के ऊपर कुछ और होता है। मिसाल के तौर पर अगर आप तीन नंबर खसरे पे हैं और आप नीचे आइए काशकार की इन्फॉर्मेशन में, हाँ जी इसमें आप देखेंगे मौजूदा काश मौजूदा इंदराज क्या है, इसमें खुद काश्त है। तो मैं अगर फर्ज करूं कि इस खसरे का रकबा देखिए टोटल कितना है, ऊपर एक कनाल है। मैं अगर फर्ज करूं कि ये इस पे से 10 कनाल जो है वो खुद काश्ती है और 10 कनाल के ऊपर मिसाल के तौर पर मैं कह देता हूं कि हिस्सादार है मिसाल के तौर पर। तो आप यहां पर आपके पास ये ऑप्शन भी मौजूद होगी कि आप पार्शल रकबे के ऊपर भी तगैर दर्ज कर सकते होंगे, जिसको हम रेवेन्यू की जबान में जो है मिन कहते हैं, खसरा मिन। तो आप यहां देखें लिंक आपको खसरा मिन का अवेलेबल है, यहां पर क्लिक कीजिए। खसरा मिन में वो पहले आपसे पूछेगा कि कितने रकबे के ऊपर आपका मिन बनता है, तो आप यहाँ पर 10 कनाल डाल दें, 10 मरले डाल दें, सॉरी 0, 10, 0 और आप इसमें खतूनी की जो किस्म है वो हिस्सेदार लें, सेव कर लें। अब आप देखिए कि आपके अब यही जो तीन नंबर खसरा था इस खसरे के दो इंदराज आपको नजर आ रहे होंगे। ऊपर आइए, ऊपर आइए। एक तीन नंबर खसरा उसका पहले ओरिजिनल रकबा एक कनाल था, लेकिन अब वो खसरा आपको 10 मरले के साथ नजर आ रहा है। और अब आप नेविगेट कीजिए आगे तो आप देखेंगे खसरा नंबर तीन के साथ ऊपर टाइटल पे आपको मिन लिखा हुआ भी नजर आ रहा है। ये मिन ये डिटरमिन कर रहा है कि ये वो आपने मिन क्रिएट किया है तीन नंबर खसरे के ऊपर और इसमें भी आपको अब रकबा वो 10 मरले दिखा रहा है। अब अगर आप पीछे वाले ओरिजिनल खसरे के ऊपर काशकार की इन्फॉर्मेशन दिखाएं, आप यहां पर देखें यहां पर आपको जो किस्म खतूनी नजर आ रही है वो खुद काश नजर आ रही है, जो कि ओरिजिनली एलआरएमए से आई थी। अब आप इसे मिन वाले पार्ट के ऊपर काशकार की इन्फॉर्मेशन दिखाएं तो आप यहां पर देखेंगे आपको मिन वाले हिस्से पे आपको रजिस्टर हजरान जमीन की खुद काश नजर आ रही है, लेकिन नीचे तगैर में आपको नजर आ रहा है कि आपने इसमें 10 मरले के ऊपर हिस्सेदार का तगैर डाला। ठीक है, और अगेन जिस तरह से आप तगैर किसी भी जो आपने एंट्री की है वो तमाम एंट्रियों को अंडू करने की आपके पास ऑप्शन मौजूद होगी कि गलती से अगर किसी एक खसरे पे आपने गलत तगैर डाल दिया तो आप उसको हजफ कर सकते होंगे, गलती से अगर आपने कोई गलत काशकार की इन्फॉर्मेशन डाली तो आप उसको एडिट या डिलीट कर सकते होंगे, और इसी तरह अगर आपने मिन गलती से डाल दिया तो आप उसको भी रिवर्स कर सकते होंगे। हजफ की ऑप्शन आपके पास सब जगह मौजूद है, तो आप इसको बेशक बेटा अंडू करते हैं, हजफ कर दें। अब अगर आप इसको हजफ करेंगे तो आप देखेंगे अब तीन नंबर खसरे के आपको पहले दो इंस्टेंस नजर आ रहे थे, अब आपको तीन नंबर खसरा वापस अपनी ओरिजिनल फॉर्म में एक कनाल के रकबे के साथ नजर आ रहा है। ठीक है, तो ये आपकी बुनियादी तौर पर गिरदावरी के इंदराज की मुकम्मल जो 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 इन्फॉर्मेशन एक्चुअली पटवारी ने दर्ज करनी है और जिसको गिरदावर ने रिव्यू करना है, तस्दीक करनी है, ये वो इन्फॉर्मेशन की स्क्रीन है जहां पर डेटा एंटर होगा। और ये स्क्रीन आपको जिस तरह मैंने पहले बताया कि अगर आप इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं भी हैं तो आप ये वाला इंदराज तब भी कर सकते होंगे, बशर्ती है कि आपने डेटा अपने पास डाउनलोड कर दिया हो। अब इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है, अब डेफिनेटली ये जो एंट्रियां की गई हैं तो इसके अंदर बहुत सारे कुछ वैलिडेशंस भी हैं कि ताकि जंक डाटा जो है वो हमारे सर्वर पे ना जाए, तो उन गलतियों को पकड़ने के लिए भी हमने इसमें एक ऑटोमेटिक मैकेनिज्म आपको दिया है। मसलन मैं गलतियों की मिसाल ऐसे देता हूं कि एक खसरे के ऊपर पटवारी गलती से किस्म जमीन बताना भूल गया, या एक खसरे के ऊपर उसने हिस्सेदार का तगैर तो कर लिया लेकिन वो हिस्सेदार के काशकार का इंदराज करना भूल गया, या इसी तरह से उसने एक जगह किस्म जमीन फसल बताई लेकिन फसलात का इंदराज करना भूल गया, या उसने फसलात का जो इंदराज किया वो नामुकम्मल किया और उसने खसरे के पूरे रकबे के ऊपर फसलात का इंदराज नहीं किया। तो इस तरह की जो गलतियां हैं ये इंदराज के दौरान, इन गलतियों की कुछ हिस्सा इंदराज के दौरान ही सिस्टम आपको बता देगा, लेकिन कुछ गलतियां ऐसी हैं जो कि एक पटवारी वन गो में उसको अपनी तमाम अगलात को देख के रिव्यू भी कर सकता होगा। तो उससे ये एंट्री होने के बाद जो नेक्स्ट स्टेप होगा, बेटा आप पीछे वाली मेन मेन्यू की स्क्रीन पे दोबारा आइए तो आप देखें उसी मोजे पे जिसमें हम इंदराज की जिसमें हम इंदराज में आए थे उसी में आपके पास एक अगलात देखें की ऑप्शन भी अवेलेबल है।
इस ऑप्शन पे जब क्लिक करेंगे तो सिस्टम आपको तमाम खसरों के ऊपर जो जो इन्फॉर्मेशन मिसिंग है या जो जो गलती है वो वन बाय वन आपको तमाम खसरों के ऊपर, और इसमें सिर्फ वो खसरे आपको दिखाएगा जिनके ऊपर गलती है, जिनके ऊपर कोई गलती नहीं है वो खसरे नहीं दिखाएगा। तो पटवारी के लिए या यूजर के लिए गलतियों को दुरुस्त करने के लिए ये एक ऐसा मैकेनिज्म होगा कि जिसमें उसको सिर्फ वो वाली इन्फॉर्मेशन पे फोकस करने की जरूरत होगी जहां पर गलती को दुरुस्त करना है, बाकी जो इंद्राल को दुरुस्त कर चुका हुआ है उसमें उसके लिए उसको परेशान होने की जरूरत नहीं होगी। अब टाइम सब में ना किसम जमीन गैर आबाद डाल के तो ये गलतियों वाला प्रोसेस कंप्लीट कर दें। अभी मैं गैर आबाद इसलिए डाल रहा हूं कि अगर मैं इनमें किसम जमीन आबाद डालूंगा तो मुझे हर खसरे के ऊपर फसलात का इंद्राज भी करना पड़ेगा। तो मैं अभी फिलहाल सिर्फ क्योंकि हम एक टेस्ट डेटा के साथ कर रहे हैं तो मैं तमाम खसरों के ऊपर अभी गैर मुमकिन या गैर आबाद का इंद्राज करवा रहा हूं। ये नीचे आपको जो रेड बार नजर आ रही है इसमें बुनियादी तौर पर सिस्टम आपको वो गलती का मैसेज भी दे रहा है कि आपने फसाद का इंदराज नहीं किया, या आपने किसम जमीन का इंदराज नहीं किया, या आपने काशकार का हिस्सा 1/1 नहीं है, या आपने काशकार का इंदराज आप करना भूल गए हैं। तो आपको ये पूरी सिस्टम एप्लीकेशन पूरी गाइडेंस दे रही होगी कि कहां कहां पर डेटा में गलती है। अभी क्योंकि हमने तो सिर्फ एक दो खसरों पर डाटा डाला था इसलिए उसने अभी इसमें बहुत सारे खसरे दे दिए हैं, लेकिन ऑफकोर्स जब अगर ये प्रॉपर जब आप डाटा एंट्री कर रहे हैं इसमें आएंगे तो चंद एक ऐसे खसरे होंगे जहां पर गलती का इम्कान होगा और वो आपको सिस्टम उनमें करेक्शन के लिए आपको वो खसरे लिस्ट में दिखाएगा। जी हो गया, आप दोबारा ये हालात में आइए, आप देखें कोई और तो नहीं गलती है। अब आप देखें कि तमाम हमने इंदराज मुकम्मल कर लिया, अब हालात में है तो सिस्टम जी कुछ कह रहे हैं अपने आप को म्यूट कीजिएगा कैंडी, किसी का माइक ऑन है कैंडी म्यूट कीजिएगा अपने आप। तो आप देखिए कि अब हमने तमाम गलतियों को दुरुस्त कर लिया है तो अगला में जब हम आए हैं तो हमारे पास अब इस वक्त कोई गलती वाला डेटा मौजूद नहीं है। अब ये वो प्रोसेस है जो कि अभी तो हमने एक छोटे से डेटा के ऊपर ये काम किया है, लेकिन अगर किसी मौजे के ऊपर 3-4 हज़ार खसरे हैं तो व्यापारी ये काम लाइक अपने डे एंड पे भी हर रोज भी कर सकता है कि उसने आज अगर 100 खसरों का इंदराज किया है तो वो 100 खसरों की गलतियों को आज की डेट में करेक्ट भी कर सकता होगा। और अगेन मैं दोबारा यहाँ पर याद दहानी कराता चलूं कि अगलात को देखने के लिए भी इंटरनेट से कनेक्टिविटी की जरूरत नहीं होगी, ये एक पटवारी या यूजर जो है वो ऑफलाइन मोड में भी इसको कर सकते होंगे। अब यहां तक अभी हमने जितना भी काम किया है ये वो काम है जो कि अभी हमने लोकल डिवाइस के ऊपर ये डाटा सेव हुआ है, ये डाटा अभी तक हमारे सर्वर पर कॉपी नहीं हुआ है। तो जब पटवारी अपना काम मुकम्मल कर लेगा गिरदावरी का, और इवन हम तो ये इंकरेज करेंगे कि हर रोज रात को आने के बाद जितना काम उसने मुकम्मल किया है वो तमाम काम जो है वो सर्वर पर साथ साथ अपलोड करता रहे ताकि सर्वर पे उसके काम का बैकअप बनता रहे। उसका फायदा ये होगा कि अगर इन केस पटवारी का मोबाइल खराब हो जाता है या किसी वजह से उसके मोबाइल से डेटा वॉच मैनेज हो जाता है, उसको रीसेट करना पड़ जाता है मोबाइल, तो सर्वर पर जो डेटा पड़ा हुआ होगा उसी डेटा को वो दोबारा अपने पास डाउनलोड करके अपने काम को वहीं से कंटिन्यू कर सकता होगा जहां पर उसने काम को छोड़ा था। तो सर्वर पे हम इनकरेज करेंगे तमाम यूजर्स को कि वो डेली बेसिस के ऊपर या कम से कम अगर विलेज बहुत दूर है उनकी ट्रैवलिंग ज्यादा है तो कम से कम हफ्ते में 2 दफा वो अपलोड जरूर करें डाटा को। तो जिस तरह हमने डाटा डाउनलोड किया था इसी तरह अपलोड का एक्शन भी उतना ही आसान है। इसके ऊपर टैप करेंगे, अपलोड की ऑप्शन आप देखें, डाटा अपलोड के बटन पर क्लिक कीजिए तो सिस्टम ने अब आपकी लोकल डिवाइस के ऊपर जो डेटा आपने चेंजेस की थी जितना आपने इंदराज किया था वो तमाम का तमाम डेटा सिस्टम जो है अब उसको सर्वर के ऊपर कॉपी कर देगा। ये डेटा आप सर्वर पे कॉपी हो चुका हुआ है। अब उसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो है अभी मैंने आपको मैं दोबारा रिएक्टेट कर रहा हूँ। नंबर वन पहला स्टेप ये था कि आपने लॉगिन किया, लॉगिन करने के बाद आपको वो तमाम विलेजेस नजर आ गए जो आपके पटवारी सिस्टम में आते हैं। उसके बाद आपने जिस विलेज के ऊपर गिरदावरी का इंदराज करना था आपने उसके ऊपर इंदराज गिरदावरी पर काम शुरू करने पर क्लिक किया। जब आपने काम शुरू करने पर क्लिक किया तो आपने नेक्स्ट आपका स्टेप था कि आपने डेटा को CLRMA जमीन के डेटा को अपने मोबाइल में कॉपी करना था तो आपने तीसरे स्टेप पर डाउनलोड का एक्शन किया। चौथे स्टेप के ऊपर आपने इंदराज किया गिरदावरी का। पांचवें स्टेप के ऊपर आपने उस इंदराज में जो गलतियां थी उन गलतियों को करेक्ट किया अगलात में जाके। छठे स्टेप के ऊपर अब आपने वो डेटा आपका जो डेटा दुरुस्त हो चुका हुआ है जिसको आपने इंदराज कर लिया है उस डेटा को आपने सर्वर पर अपलोड कर लिया। अब जो डेटा आपकी डिवाइस पर है वही डेटा इस वक्त आपके सर्वर पर भी मौजूद है। ठीक है, यहां तक समझे कि पटवारी का काम आज मुकम्मल हो गया। पटवारी चाहता है कि मेरा ये जो इंदराज है ये अब चला जाए गिरदावर के पास तस्दीक के लिए, तो आप ये आगे ऑप्शन देखें, यहाँ पर आपके पास ऑप्शन नजर आ रही है कि तस्दीक के लिए आगे भेजें।
इससे पहले मैं आपको एक और छोटी सी ऑप्शन दिखाना चाहूंगा। आप नीचे सबसे नीचे एक लिंक आपको नजर आ रहा होगा, तगैयरात देखें। बिल्कुल जिस तरह से अगलात देखें का लिंक आपको सिर्फ वो वाले खसरे दिखा रहा था जिसके अंदर कोई गलतियां थी, तगैयरात देखें का जो लिंक है इससे भी आपकी वही वाली स्क्रीन ओपन होगी, लेकिन उसमें सिर्फ वो खसरे नजर आएंगे जिनमें कोई तगैयरात दर्ज किए गए। जी दिखाएं बेटा। तो ये एक तरह से समझें, उस आपने जो इन्फॉर्मेशन फीड की है उसको मुख्तलिफ तरीकों से रिव्यू करने के लिए हमने ये लिंक्स आपको दिए हैं, ताकि आप अगर सिर्फ तगैयरात को रिव्यू करना चाहें तो अगर 4000 खसरे हैं उसमें से आपने तगैयर सिर्फ 100 खसरों पे डाला है तो आपको पूरे 4000 खसरों में ना घूमना फिरे, आप सिर्फ उन 100 खसरों में रहते हुए तगैयर की इन्फॉर्मेशन को देख सके। अब आप यहां पर देखेंगे आपने सिर्फ जिन खसरों में तगैयर हमने डाला था पहले और दूसरे में सिर्फ वही दो खसरे नजर आ रहे हैं, ठीक है। और अगेन इन दोनों तीनों स्क्रीन में यूजर अगर कोई इन्फॉर्मेशन को हजफ करना चाहेगा, तगैयर की इन्फॉर्मेशन को अपडेट करना चाहेगा, काशकार की इन्फॉर्मेशन डालना चाहेगा तो वो डाल सकता होगा। ये स्क्रीनें भी आपको उसी तरह से फंक्शनलिटी प्रोवाइड करेंगी जैसे कि इंद्राज की स्क्रीन आपको प्रोवाइड करी है। फर्क सिर्फ ये है कि इसमें खसरे फिल्टर हो जाएंगे, ठीक है। अब आप आ जाइए बेटा उसके ऊपर चले जाएं। अब मैं इस टास्क को सबमिट करने जा रहा हूं तस्दीक के लिए। तो जब मैं इस टास्क को सबमिट पे क्लिक करूंगा तो चूंकि मैंने तमाम अगलात भी दुरुस्त कर दी हुई थी, मैंने डेटा भी अपलोड कर दिया था, तो सिस्टम ने टास्क को फौरी तौर के ऊपर सबमिट कर दिया है। अब मैं इस टास्क के ऊपर कोई काम नहीं कर सकता क्योंकि ये टास्क अब तस्दीक के लिए गिरदावर के पास जा चुका हुआ है। अगर मैंने डेटा अपलोड ना किया हुआ होता या मेरे डेटा में अगलात गलतियां मौजूद होती तो मेरा आप ये टास्क इसको फॉरवर्ड में नहीं कर सकता था। तो किसी भी टास्क को फॉरवर्ड करने के लिए तमाम अगलात का दुरुस्त होना बहुत जरूरी होगा और जो डेटा आपकी मोबाइल डिवाइस पे मौजूद है उस डेटा का सर्वर पे कॉपी होना जरूरी होगा, ठीक है। जब तक ये दोनों काम नहीं होंगे तो वो टास्क को आगे सबमिट नहीं करने देगा। ये सारी की सारी जो रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं ये इस चीज को इंश्योर करने के लिए लगाई गई हैं कि डेटा कंसिस्टेंट रहे, उसमें गार्बेज ना जाए और एक्यूरेसी के साथ डेटा सर्वर के ऊपर कॉपी हो, ठीक है। तो अब हम आपको मैं गिरदावर से लॉग इन करूंगा और गिरदावर से लॉग इन करके अब मैं आपको दिखाऊंगा कि उसके पास भी वो अगेन डेटा को जब डाउनलोड करेगा तो पहले तो पटवारी ने जब डाउनलोड किया था तो सिर्फ रजिस्टर हकदारान जमीन का डेटा आया था, लेकिन अब आप देखेंगे पटवारी रजिस्टर हकदारान जमीन के डेटा के ऊपर गिरदावरी का डेटा दर्ज कर चुका हुआ है और वो सर्वर पे उस डेटा को डाल भी चुका हुआ है। तो अब जब गिरदावर डेटा को डाउनलोड करेगा तो उसके पास सिर्फ रजिस्टर हकदारान जमीन का डेटा ही नहीं आएगा, उसके पास वो डेटा भी आएगा जो पटवारी ने गिरदावरी का डेटा दर्ज किया था और उसको सर्वर पर अपलोड किया था। तो गिरदावर को एग्जैक्टली वही स्टेट नजर आएगी जो पटवारी ने सबमिट किया। जी आप लॉगिन कीजिए गिरदावर से, डेटा रीसेट करके अभी चूंकि ये एक ही डिवाइस में हम आपको दिखा रहे हैं तो इसलिए हमें वो उसको रीसेट करके दोबारा ओपन करना पड़ा है। बट ऑफ कोर्स जब पटवारी का मोबाइल अलग होगा, गिरदावर का मोबाइल अलग होगा तो वो दोनों इसका आपको अपने अपने मोबाइल पे कर सकते होंगे। अब हम गिरदावर से जब लॉगिन हुए हैं तो बिल्कुल इसी तरह से जिस तरह से पटवारी को जिन मवाजियात का राइट्स दिए गए थे वही नजर आ रहे थे, बिल्कुल इसी तरह से गिरदावर को भी जिस कानूनगोई के राइट्स दिए जाएंगे उस कानूनगोई के तमाम मवाजियात गिरदावर को नजर आएंगे। और जिस मौजे के ऊपर इस वक्त जो स्टेटस चल रहा है गिरदावरी का उसको वो भी नजर आएगा और जिस मौजे के ऊपर गिरदावरी इस वक्त तस्दीक के लिए तैयार है जो कि पटवारी ने अभी तैयार करके भेजी है उसको वो भी नजर आ रहा होगा। तो जिस पे तस्दीक के लिए तैयार है गिरदावर साहब उसके ऊपर अपनी तस्दीक का काम शुरू कर सकते होंगे, बिल्कुल उसी तरह से जैसे पटवारी ने गिरदावरी पर काम शुरू करने पर क्लिक किया था गिरदावर साहब तस्दीक पर काम शुरू करने पर क्लिक करेंगे। बिल्कुल उसी तरह से इंद्राज की स्क्रीन में जाकर तगैयरात की स्क्रीन में जाकर गिरदावर साहब जो है पूरे डेटा को रिव्यू कर सकते होंगे। जी बेटा जाइए इंद्राज की स्क्रीन में, हाँ जी डाउनलोड पहले डेटा सॉरी मैं मिस कर गया, गिरदावर साहब पहले डेटा डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड हो गया। अब आप देखिए कि अब जब इंद्राज की स्क्रीन पर गिरदावर साहब गए हैं तो इनके पास बिल्कुल वही डेटा नजर आ रहा है जो पटवारी ने दर्ज किया था। आप किसम जमीन दिखा दें, फसल दिखा दें, तगैयर दिखा दें, डेटा मोबाइल पे पटवारी साहब ने दर्ज किया, उस डेटा को कॉपी किया सर्वर के ऊपर, गिरदावर साहब ने उस डेटा को अपने पास डाउनलोड किया। अब इस वक्त पटवारी के मोबाइल और सर्वर और गिरदावर साहब के पास जो डेटा है वो बिल्कुल वैसे ही नजर आएगा जो पटवारी साहब ने सबमिट किया था जिसको सर्वर पर अपलोड किया था। गिरदावर साहब चाहें तो अगेन इसमें कुछ चेंजेस कर सकते हैं, तो कोई नया तवैया डालना है, कोई फसलात की इन्फॉर्मेशन अपडेट करनी है, किसी किस्म की कोई एक्शन करनी है तो गिरदावर साहब के पास भी फिर तो वही फंक्शनलिटी अवेलेबल होगी जो पटवारी साहब ने जिसके जरिए से इंदराज किया है, ठीक है। आप बैक पे आ जाइए, तगैयरात भी दिखा दें। गिरदावर साहब भी अगर सिर्फ तगैयरात को रिव्यू करना चाहते हैं तो बिल्कुल उसी तरह से इनको सिर्फ वो खसरे नजर आएंगे स्क्रीन में जिन पर कोई तगैयर दर्ज किया गया है, ठीक है। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन को वो रिव्यू कर सकते होंगे, रिव्यू करने के अगर कहीं पे कोई तरमीम करनी है वो तरमीम भी कर सकते होंगे, कोई झाड़ पैदावार चेंज कर दें, इसमें वैल्यू चेंज कर दें, सेव कर दें और उसके बाद तरमीम करने के बाद अगर वो अगलात को देखना चाहते हैं तो इसी तरह से जिस तरह पटवारी को हमने फीचर दिया अगलात देखने का, ये भी अगलात को देख सकते होंगे। इसमें अभी फिलहाल कोई गलती मौजूद नहीं है क्योंकि उन्होंने डेटा में कोई ऐसी चेंज नहीं की जिससे कोई गलती प्रोड्यूस हो। और बिल्कुल वही नेक्स्ट स्टेप जिस तरह से पटवारी ने डेटा को अपलोड किया था, अब अगर इन्होंने कोई करेक्शन किए हैं, कोई चेंजेस किए हैं तो ये डेटा को अपलोड करेंगे। तो अल्टीमेटली पटवारी साहब ने जो डेटा फीड किया था वो डेटा भी सर्वर पे जा चुका है और अब गिरदावर साहब ने उस डेटा में जो करेक्शन करके अपलोड किए हैं तो अब फाइनल शेप डेटा की जो है वो सर्वर पे कॉपी हो चुकी होगी। जी कर दीजिए, हो गया। और उसके बाद गिरदावर साहब जब इस टास्क को कंप्लीट करेंगे तो आप समझे कि इस सीजन की गिरदावरी जो है वो मुकम्मल हो गई। जी कर दीजिए। और गिरदावर साहब की टास्क के कंप्लीट करने के ऊपर भी सिस्टम अगेन जिस तरह वो चेक करेगा कि कोई अगलात तो मौजूद नहीं है डेटा के अंदर या डेटा प्रॉपर अपलोड हो चुका है या नहीं हो चुका, जब अगर ये दोनों काम हो चुके होंगे तो गिरदावर साहब अपने टास्क को मुकम्मल कर देंगे। अब इस विलेज की रबी की गिरदावरी मुकम्मल हो गई है, जैसे ही खरीफ का सीजन स्टार्ट होगा तो सिस्टम अब आपको इसके ऊपर पटवारी को खरीफ की गिरदावरी पर काम करने के लिए सहूलत मुहैया कर देगा।
ठीक है। तो ये ओवरऑल इस एप्लीकेशन का वर्कफ्लो है। अगर आपके जहन में कहीं कुछ सवाल है तो आप मुझसे पूछ लीजिए, मैं अपने एंड पे तकरीबन तमाम एक हाई लेवल आपको पूरी एप्लीकेशन की ब्रीफिंग मैंने आपको दे दी है। अस्सलाम वालेकुम। और जिस तरह सामा साहब ने कहा था कि हम इसका एक टेस्ट आपको एपीके फाइल की दे देंगे तो आप इंस्टॉल कर सकते होंगे, आप इसको खुद भी चला के देख सकते होंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, सियालकोट से हाफिज अहीर अहमद हसन जी। वालेकुम सलाम सर। मोस्टली पटवारी को एक से ज्यादा पटवार सर्कल का उनके ऑर्डर हुए हैं, तो वो जब ये किरदार भी करेंगे उनका अकाउंट तो वही आएगा ना जो प्राइमरी उनके है हल्का उनके पास, तो बाकी जो हल्के होंगे उनकी कैसे फिर करेंगे किरदार? अब तो मेरा ख्याल है आपने लेट ज्वाइन किया है, उसामा साहब बड़ा जो है ना डिटेल से इसका आंसर कर चुके हैं बिल्कुल स्टार्ट के अंदर ना, तो आप जब हम रिकॉर्डिंग शेयर करेंगे तो उसमें देख लीजिएगा। उसामा साहब ने कहा कि ये जो मैटर है हमने एसएमबीआर के साथ टेकअप किया हुआ है, तो अगर वहां से हमें इजाजत मिलती है तो हम लोग इसको कॉन्फिगर कर देंगे, जितने भी पटवार सर्कल होंगे वो आप असाइन कर सकते होंगे। किसी और का क्वेश्चन है तो नहीं सर, मेरा सर मेरा सवाल ये है कि जब उन्होंने नई गिरदावरी करनी है, एक पटवारी के पास मल्टीपल पटवार सर्कल है जिसका उसके पास प्राइमरी है, वो तो सर गिरदावरी हो जाएगी, बाकी जो दो होंगे या तीन होंगे उनकी किस अकाउंट से करेगा वो? मैं आपसे यही अर्ज कर रहा हूँ कि अभी चूंकि ये मौजूद है, एसी साहिबान को पता है कि ये पटवार सर्कल पे किसी की नॉमिनेशन नहीं है या वहाँ पे पटवारी कोई असाइन नहीं है, तो उनके नॉलेज में है ये बात। बाद में अगर वो कोई डिसीजन लेते हैं तो ये जाहिर है उन्हें एसी साहिबान ने हमें बताना है कि अगर इसको पटवार सर्कल एक से ज्यादा देने हैं या इस पटवारी का पटवार सर्कल चेंज करना है, तो ये बात का डिसीजन है। अभी मैं आपसे कह रहा हूँ कि हमें चूंकि इंस्ट्रक्शन है बोर्ड की तरफ से कि एक पटवार सर्कल एक पटवारी के पास होगा, उसी को फॉलो किया गया है। वो गिरदावरी भी उसी पटवार सर्कल की करेगा सिर्फ एक? जी बिल्कुल है, जी बिल्कुल ऐसे। राइट सर, जुदा कर। गर्दावी के लिए ये मेन खसरा तो बता दिया, लेकिन अगर वे गर्दावी करते हुए एक नंबर खसरा का रकबा नौ कनाल है, उसमें चार कनाल एक फसल है, तीन कनाल एक फसल है, एक कनाल सब्जी है, तो ये नहीं बताया कि उसमें अगर एक ही काश्त का फसलात काश्त की है तो वो कैसे अंदाज होगा? अगर इसमें दो फसल उसमें दो फसला का कॉन्सेप्ट है, उधर साहब आपको बता। जी जी, मैं इसमें दो फसला का कॉन्सेप्ट और है सर, सॉरी टू से, दो फसला का कॉन्सेप्ट और है, दो फसला बाग के अंदर दो फसला है, लेकिन ये है कि अगर मेरे पास एक एकड़ रकबा है उसमें मैंने दो कनाल गंदम अलग से काट की है, दो कनाल मैंने सरसों अलग से काट की है, दो कनाल सब्जी काट की है, तो बाकी चार कनाल खाली है, खाली की तो करेंगे नहीं। अब छह कनाल में तीन फसलात मैंने अलग अलग काट की है, दो फसला नहीं है, दो फसला भी होता है कि एक फसल में दूसरी फसल। ठीक है, ठीक है जी, आप एक से ज्यादा फसलात का इंतराज कर सकते हैं, मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ, आपको और विदेश ले डाउनलोड कर लें। जी सर, स्क्रीन पे अपनी देखिएगा, आपको दिखा रहे हैं। जी सर, डीएमएम से कर लें लॉगिन और कोई और विदेश स्टार्ट करें, रीसेट करने की जरूरत नहीं है आपको। चलें आप जी, और जिसपे शुरू कर लें और डाउनलोड करके इंद्राज कर लें। टाइम क्यों दे दिया, ज्यादा इसमें डेटा? ओके, आ जाए नीचे बैराज इंद्राज फसल पे आ जाए। अब आप देखें यहाँ पर इंद्राज फसल का जो लिंक है, इस पे आप जब क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर फसल सेलेक्ट कर रहे हैं और साथ में आप उसमें रकबा भी डाल रहे हैं। फर्ज करें दो कनाल पे आलू से किया आपने, दो कनाल पे आलू हुआ है महफूज कीजिए, फिर एक और इंद्राज फसल पे क्लिक करें और यहाँ पर आप कोई और फसल डाल दें, वो भी पांच कनाल पे वो डाल दें। ठीक है, अब आप देखें आपने दो फसलों का इंद्राज, आप जितनी चाहे फसल का इंद्राज कर सकते हैं। और अगर उसने एक ही सीजन पर एक खसरे पे उसने एक तो यह था ना कि दो कनाल पे कर ली, दो कनाल पे कर ली और फिर उसी सीजन में उसने कोई दो कनाल के ऊपर कोई और तीसरी फसल भी कर ली, तो टोटल खसरे का रकबा चार कनाल था लेकिन उसने दो फसला किया, तो वो भी आप इंद्राज कर सकते होंगे। आप इसमें दो फसला का इंद्राज करके भी दिखा दें, दो कनाल का कोई फसल ले लें और दो कनाल इसमें एंट्री करें रकबे की और नीचे दो फसला का आप देखें चेकबॉक्स है। वैसे आपको सिस्टम जो फसलात का इंद्राज में जो रकबा है, कुल रकबा जो फसलात आप डालेंगे वो खसरे से ज्यादा नहीं डालने देगा, लेकिन अगर आप दो फसला करके डालेंगे तो वो आपको दो फसला का रकबा अलग से डालने की इजाजत देगा। जी सेव करते हैं, तो आप देखिए यहाँ पर आपको तीन फसलें नजर आ रही है, एक के साथ आगे दो फसला लिखा हुआ है और बाकी दो जो है वो नॉर्मल। और कोई सवाल सर? खाने वाले से शायद रिजवान बात कर रहा हूं। जी जी, अगेन सर, फैसला बात सर, इसमें यह है कि गद्दावर जो है उनकी आईडी नहीं है
और ये गिरदावरी की अगर रिपोर्ट है तो वो जनरेट हम कैसे करेंगे, नकल वगैरह जो पहले की तरह था वही प्रोसीजर है या इसमें चेंज है? अगर कुछ मेरे पास बंदा आता है गिरदावरी की नकल लेने के लिए तो फिर इसका भी जी बताया गया था कि चूंकि ये इसका इनिशियल वर्जन है वो जल्द जो है वो सीएलएमएस के अंदर हम प्रोविजन दे देंगे, वहां से आप रिपोर्ट को एक्सट्रैक्ट कर सकते होंगे। सर सलाम अलैकुम, अटक सर दो सवाल है जी। सर एक तो आपने बताया था मिजाज आपकी मर्जी, आपने एक मालिक को सिलेक्ट कर लिया था, अगर उसके अंदर 10 मालकान है और वो मतलब टोटल मतलब वो पूरे पूरे केवट का पूरे का मालिक है, उसके अंदर 10 मालकान है तो आपने एक मालिक सेलेक्ट किया था, तो क्या हम मल्टीपल मालिक सेलेक्ट कर सकेंगे इसमें? एक सवाल सर ये हो गया। दूसरा सवाल सर अभी आप ये कह रहे थे गिरदावरी में, तो इसमें अगर किसी जगह पे ना इसकी रकबे में अगर मकान भी आ रहा है तो उस मकान का भी बीच में जिक्र हो सकता है इसमें? जी जी, आप इसमें जिस वक्त किस्म जमीन बताएंगे ना गैर मुमकिन, तो गैर मुमकिन के अंदर आपको वो तमाम ऑप्शन देगा कि यहाँ पर कोई मस्जिद है, कब्रिस्तान है या मकान है या कोई और बिल्डिंग बनी हुई है, बिल्कुल आप डाल सकते होंगे। और जहां तक ताल्लुक है आप जो बजरिया का बता रहे हैं, तो जब अगर आपका आपने चार काश्तकार डाले हैं तो चार काश्तकार, पांच काश्तकार, 100 काश्तकारों का आप इंदराज कर सकते होंगे और हर काश्तकार के साथ आप ये बताएंगे कि किस मालिक के ताबे है ये बजरिया। अगर आपके 10 मालकान भी हैं तो आप काश्तकार की एंट्री करते वक्त वो किसी एक मालिक को उसमें सेलेक्ट कर लेंगे, अगर फर्ज करें वो 10 के 10 मालकान के ताबे मर्जी भी है। ये सिर्फ एक रेफरेंस इन्फॉर्मेशन है कि उसमें ये डिटरमिन हो जाता है कि ये मालकान के ताबे इसको मदारे को रखा गया। अगर स्पेसिफिकली किसी मालिक के ताबे है तो आप वो मालिक सेलेक्ट कर लेंगे, अदरवाइज आप कोई सा पहला एक मालिक उसमें सेलेक्ट कर लेंगे। अभी तो फिलहाल ऐसी सिस्टम है, ये नहीं है, अगर है तो आप इन राइटिंग हमें भेज दें, हम करवा देते हैं। हम आपको एक डिवाइस के ऊपर एक वक्त में एक विलेज पे काम करना अभी सिस्टम अलाउ करेगा। अगर 5 मुंशी हैं और उनके पास 5 मोबाइल हैं तो वो 5 उसके ऊपर विलेजेस पे काम कर सकते होंगे, लेकिन एक ही यूजर अकाउंट से कर सकते होंगे। ये डिसीजन जो है ये आपको पीएलआर आपको बताएगा, हमारी टेक्निकली हम इसको रिकमेंड नहीं करेंगे कि एक ही यूजर अकाउंट 5 मोबाइल के ऊपर यूज किया जाए, बेहतर होगा कि उनके एक अकाउंट बनाए। इसी क्वेश्चन को अगर कंटिन्यू करें तो लास्ट टाइम के डाटा के मुताबिक एक एक दिन में 60,000 एंट्री हुई है। अब जब 60,000 एंट्री का मतलब ये है उस डिस्ट्रिक्ट में अगर 100 पटवारी है तो एक पटवारी ने 600 से ज्यादा एंट्री की है, जो ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है जी। अब आप क्या कह रहे हैं आप वो बताएं। इसमें सर ऐसा होता है क्योंकि डेटा बहुत ज्यादा है और सर इसमें ये क्योंकि एरिया ज्यादा होता है, एक बात करें हम नहीं समझ पा रहे हैं जी। खाने वाले से जो बात कर रहे हैं प्लीज वो बताएं जी। खाने वाले से अर्ज कर रहा हूं सर, होता है इस तरह है क्योंकि काम का बर्डन ज्यादा होता है, टाइम लिमिटेड होता है, तो उसको कवर करने के लिए मल्टीपल इंस्टेंसेस का इस्तेमाल किया कि अगर आपको ये प्रोविजन चाहिए तो आप इन राइटिंग हमें लिख दें, हम उसमें देखेंगे क्या पॉसिबिलिटी बनती है, बोर्ड से अप्रूवल दे लेते हैं इसको जी। फाइन थैंक यू। ठीक है साहब। अच्छा जी, किसी और का यहाँ तक कोई क्वेश्चन तो नहीं है जी? रेंगिया खान से सर जी। रेंगिया खान, एप्लीकेशन में सर मुस्तकिल नंबर शो नहीं कहीं नजर आया सर, ये उसको किस तरह हम फिर लोग हमने उसको जो आपका जो ऊपर खसरा नंबर का फील्ड है, आप आइए जरा ऊपर आइए टॉप पे, खसरा नंबर का जो फील्ड है यहाँ से आपको अगर तो आपका मोजा जो है उसमें मुस्तकिल बंदी या किला बंदी है तो ये आपको उसका टाइटल लिखेंगे, आपको दिखाएगा खसरा स्लैश मुरब्बा नंबर, यानी जो आज का पैटर्न होता है कि मुरब्बा नंबर पहले फिर स्लैश के बाद खसरा नंबर दिखा देगा, और अगर कहीं मोजे के ऊपर मुरब्बा बंदी या मुस्तकिल बंदी नहीं है तो वहां पर सिर्फ खसरा नंबर दिखाएगा। जी सलाम अलैकुम जी, एस एन नारोवाल बात कर रहा हूँ जी। आपसे ये गुजारिश करनी थी कि आपने चूंकि काफी डिटेल में चीज़ एक्सप्लेन की है लेकिन हम थोड़ा लेट हो गए थे, तो ये काइंडली अगर ये वीडियो मिल जाए मेरे बाद में रिकॉर्डिंग तो ये बड़ी बेनिफिशियल होगी सबके लिए जी। कोशिश करेंगे इंशाल्लाह आपसे शेयर करें, व्हाट्सएप ग्रुप जो आपका बना है उसमें हम लिंक शेयर करेंगे आपको जी। बहुत शुक्रिया सर। खुरम सलीम एस एन एवी सर, एक क्वेश्चन है सर मेरा सर, जो मिसिंग सीएनएससीज का डाटा है जो रिकॉर्ड लैंड ऑफ रिकॉर्ड राइट्स में जो अवेलेबल नहीं है सीएनएससीज, उसकी डिटेल मिल सकती है सर हमें ईमेल के थ्रू ताकि उसका डाटा जो है वो हम कलेक्ट कर सकें? आप यहां पर इस एप्लीकेशन में ही आपको आप दिखाएं कि मालकान की इंफॉर्मेशन क्या है आपके पास, एप्लीकेशन के अंदर ही प्रोविजन होगी आपका नहीं है? जो मैंने भी आपको दिखाया था कि एप्लीकेशन के अंदर ही आपके तमाम आप उस खसरे के मालकान को देख सकते होंगे, ना सिर्फ देख सकते होंगे अगर उनका शनाख्ती कार्ड की इन्फॉर्मेशन पहले से दर्ज शुदा नहीं है सीएलआर में इसमें और आपके पास वो इन्फॉर्मेशन मौजूद है तो आप वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर डाल भी सकते होंगे। इसमें इंदराज दिखा दीजिए शनाख्ती कार्ड का सर। ये मैं इसलिए चाह रहा हूँ कि पहले इन्फॉर्मेशन लोग कलेक्ट कर लें, पटवारी जो फील्ड स्टाफ है वो पहले कलेक्ट कर ले, बस जो होता है मौके पर जाने में मिलता नहीं है, इस वजह से मेरी क्यूरी थी सर। बड़ा ये प्रोसीजर जो है ये मुझे समझ नहीं आ रहा कि आप क्या करना चाह रहे हैं। आप कहते हैं कि गिरदावरी शुरू करने से पहले ही जो है वो बंदा जाके पहले इंफॉर्मेशन ले आए, तो मेरे नाम एक एक्सरसाइज पहले शुरू हुई थी जिसमें मिसिंग सीएनएससीज का जो डाटा था वो फीड कर रहे थे, जिसमें से 65% बिहारी का डाटा फीड हो गया था और वो 35% का जो है वो डाटा हमें चाहिए, डिस्टर्ब जा रहे थे कि नहीं आए तो वो कह रहे थे कि हमें वो 35% जो मिसिंग सीएनएससी है उसका डाटा चाहिए, इस वाले से मैं बात कर रहा हूं। हमने नोट कर लिया है तो डिस्कस करके देखते हैं, अगर हम आपसे कर सकते हैं तो करवा देंगे आपसे, अदरवाइज आपको एप्लीकेशन दिखा रही होगी जिस तरह मैंने आपको दिखाया।
ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का और आपके अहम सवाल का और इनपुट का। अल्लाह आपको जजाए खैर अता फरमाए। इंशाल्लाह ताला इसमें हम कोशिश करते रहेंगे मजीद इंप्रूवमेंट, जैसे कि उसामा साहब ने भी कहा था, आपके बिजनेस प्रोसेसेस के हवाले से भी, एप्लीकेशन के बिहेवियर के हवाले से भी, यूजर फ्रेंडलीनेस के हवाले से भी। तो ये एक ऑनगोइंग प्रोसेस है और आप लोगों की सपोर्ट के साथ इंशाल्लाह ताला इसको हम चलाएंगे भी और उससे फायदा भी हासिल करेंगे। बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।